बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस वीडियो में एक बहुत अहम टॉपिक पे बात करेंगे। वो ये है कि सर्दियों में सांस की तकलीफ़ क्यों बढ़ जाती है, खुसूसन वो लोग जो दमे यानी इस्तेमा के मरीज़ है या बहुत ज़्यादा सिगरेट नोशी करते हैं। ऐसे लोगों को आम दिनों में भी सांस की तकलीफ़ होती है, लेकिन सर्दियों में ये तकलीफ़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इस मरज़ की बढ़ने की वजूहात क्या हैं और इस तकलीफ़ से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर क्या हैं, इस पर हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। अल्लाह ताला आप सब लोगों को सेहत और सलामती अता फरमाएं और हर बीमारी से महफूज रखें। मेरा नाम अब्दुल रशीद है और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मरहबा फार्मेसी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा ताकि हमारे आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें। आप वीडियो देख के आगे शेयर कर सकते हैं ताकि दूसरे लोगों का भी फ़ायदा हो सके। तो चलिए जी, सबसे पहले हम इनकी वजूहात समझने की कोशिश करते हैं। ठंडी हवा हमेशा खुश्क होती है, जो हमारी सांस की नालियों में खुश्की और ख़ारिश पैदा कर देती है, जिससे नालियाँ सूज जाती हैं और सांस लेने में तकलीफ़ होती है। नंबर 2, दमा या इस्तेमा के मरीज़ों को सांस लेते वक्त मौसम सरमा में ऐसा महसूस होता है जैसे कि सांस की नालियां सिकुड़ गई हों, जिसकी वजह से सांस लेना बहुत मुश्किल हो जाता है। नंबर 3, सर्दी की वजह से हवा में ह्यूमिडिटी लेवल बहुत कम हो जाती है, जिससे हवा बहुत खुश्क हो जाती है, जो हमारी म्यूकस मेम्ब्रेन को खुश्क कर देती है। इससे रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के खिलाफ हमारे बॉडी डिफेंस सिस्टम कमज़ोर पड़ जाता है। नंबर 4, मौसम सरमा किसी बंदे को डायरेक्ट बीमार नहीं करता, बल्कि ज़्यादा ठंड की वजह से हमारा इम्यून सिस्टम कमज़ोर पड़ जाता है, जिसकी वजह से कोई भी इन्फेक्शन बहुत आसानी से हो जाता है। अच्छा जी, तो अब इससे हम अपनी बचाव कैसे कर सकते हैं। नंबर 1, फ्लू वैक्सीनेशन। अगर किसी को इस मौसम में फ्लू बहुत ज़्यादा होता हो तो वो फ्लू इन्फ्लुएंजा वायरस के ख़िलाफ़ वैक्सीनेशन कर सकता है। नंबर 2, अपने हाथों की सफाई पर तवज्जो दें। ऐसे हैंड वॉश इस्तेमाल करें जो रेस्पिरेटरी वायरस को फैलने से रोक दें। नंबर 3, घर के अंदर फ्रेश एयर आने के लिए वेंटिलेशन का इंतज़ाम करें कि घर के अंदर धुआं या बहुत ज़्यादा डस्ट जमा ना हो, जिससे सांस लेना मुश्किल हो जाए। नंबर 4, सर्दियों में हर टाइम कुछ ना कुछ काम करते रहें या कोई भी एक्सरसाइज करें। इससे फेफड़े भी सही होंगे और दिल के लिए भी बहुत अच्छा है। नंबर 5, अगर आप सर्दियों के मौसम में घर से बाहर जाते हो तो मौसम के लिहाज से गर्म कपड़े पहनकर बाहर जाएं और फेस मास्क वगैरह का इस्तेमाल करें ताकि सांस लेते वक्त ठंडी हवा से बच सकें। नंबर 6, न्यूट्रिशन में उन चीज़ों का इस्तेमाल करें जिसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी मौजूद हो और विटामिन से भरपूर हो। नंबर 7, पानी, कहवा, शहद वगैरह का इस्तेमाल करें कि म्यूकस मेम्ब्रेन को खुश्की से बचा सकें और सांस लेने में आसानी हो। नंबर 8, अगर मुमकिन हो तो वो मास्क इस्तेमाल करें जो रेस्पिरेटरी वायरस ट्रांसमिशन को रोक सके और सांस लेने में आसानी पैदा कर सके, खुसूसन इस्तेमा की मरीज़। इसके अलावा अगर कोई दमे का मरीज़ है, वो ज़्यादातर डस्ट वाली जगह, धुएँ वाली जगह पर जाने से गुरेज करें और मौसम सरमा में पालतू जानवरों के करीब न जाएं, क्योंकि इन चीज़ों से भी एलर्जी हो जाती है। तो मौसम सरमा में इन चीज़ों का ख्याल रखें। इंशाल्लाह सांस लेने में दुश्वारी नहीं होगी।